क्या आपको पता है हवाई जहाज के पायलट अक्सर दाढ़ी क्यों नहीं रखते? तो इसके पीछे का कारण ये है कि एयरलाइन पायलट को उड़ान के दौरान कुछ पॉइंट पर ऑक्सीजन मास्क पहनना होता है। ऐसा तब होता है जब विमान का दबाव 12,500 के बीच होता है या यदि दो पायलट में से कोई अकेला विमान उड़ाता है। इसे लेकर यह तर्क दिया जाता है कि यदि ऑक्सीजन मास्क को पहनते वक्त जिनकी दाढ़ी होती है उनको जोखिम यह है कि मास्क को कसकर फिट नहीं होने पर एयर पायलट को ऑक्सीजन मिलने की आवश्यकता को देर लगेगी। और एक बड़ी वजह यह है कि एयरलाइन की गाइडलाइन के अनुसार एयरलाइन के पायलट दाढ़ी नहीं रख सकते। ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।